हेलो नमस्कार दोस्तों, हमारे डेली एग्ज़ाम अपडेट में आप लोगों को बहुत बहुत स्वागत है। आप लोगों को हम इस वीडियो में बताने वाले हैं जो कि बिहार एसएससी इंटर लेवल रिक्वायरमेंट जो कि 2023 में आया था। इसका जो कि न्यू अपडेट आया है कि इसमें सीट को बढ़ाया गया। टोटल पोस्ट 12,199 पोस्ट कर दी गई है, जिसमें मेल को 7,930 पोस्ट है और फीमेल का जो कि 4,269 पोस्ट है। अब अप्लाई जो लास्ट डेट है वो 11 नवंबर का है और इसका सिलेबस की बात करें जो कि 150 क्वेश्चन पूछा जाएगा, जिसमें 600 मार्क्स का रहेगा। या इसका एग्ज़ाम टाइम कितना घंटा रहेगा, तो एग्ज़ाम जो इस बिहार एसएससी इंटर जो लेवल का है, इसका एग्ज़ाम टाइम रहेगा 2 घंटा 15 मिनट। अब बात करते हैं इसका जो निगेटिव है 1/4। अब इसका जो कि जीके जीएस से 50 क्वेश्चन पूछा जाएगा, मैथ और साइंस से 50 क्वेश्चन, जिसमें प्रत्येक सब्जेक्ट से 25-25 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अब बात करते हैं रीजनिंग के, जिसमें 50 क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो इसमें 150 नंबर का पूछा जाएगा, 50 जीके जीएस, 50 रहेगा इसमें मैथ और साइंस और रीजनिंग 50 नंबर। अब बात करते हैं कि इसमें पोस्ट बढ़ाई गई जो कि टाइपिंग नॉन टाइपिंग पोस्ट है और टाइपिंग पोस्ट। इसमें 2 कैटेगरी के पोस्ट है, टाइपिंग पोस्ट और नॉन टाइपिंग पोस्ट। टाइपिंग पोस्ट है जो कि 4,100 पोस्ट है। इसमें नगर विकास एवं आवास विभाग के जिसमें 2,039 पोस्ट है। 2,039 पोस्ट इसमें तो टाइपिंग की रिक्वायरमेंट है और टाइपिंग की सर्टिफिकेट भी इसमें ज़रूरी है। लेकिन जो नॉन टाइपिंग पोस्ट है जो कि इसमें राज्य कर्मचारी, जिसमें 3569 पोस्ट है और पंचायत सचिव तो 3,532 पोस्ट है। अब एलडीसी जिसे कहते हैं पंचायतीय राज विभाग, इसमें 504 पोस्ट है। अब फाइलेरी निरीक्षक जिसमें 69 पोस्ट है और कैनीय क्षेत्रीय अन्वेषण जिसमें 534 पोस्ट है। टोटल मिलाकर 8,198 पोस्ट है जो कि नॉन टाइपिंग है। अब बात करते हैं कि इसका एग्ज़ाम कब लिया जाएगा, तो इसका एग्ज़ाम जो 2024 में जनवरी या फरवरी में इसका एग्ज़ाम लेने की संभावना बनती है। जय हिंद, जय भारत।